जी अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। जी इस वक्त मैं ज़िला नीलम में मौजूद हूँ और ज़िला नीलम मेरा आबाई गांव है। आप मेरे अक़ब में देख सकते हैं कि यहाँ पे बिल्कुल ज़मीन पे दरख्तों पे बिल्कुल सफ़ेदी छा गई है। आज 9 दिसंबर है और ज़िला नीलम में पहली बर्फ़बारी हुई है। ये आप मेरे पीछे देख सकते हैं मनाज़र, बिल्कुल पूरा एरिया जो है वो सफ़ेद हो गया है। ये बर्फ़बारी कल से तकरीबन 5 बजे से शुरू हुई थी, जो कि रात तकरीबन 12 बजे तक जारी रही है। ये आप देख सकते हैं तकरीबन 3 से 4 इंच बर्फबारी यहाँ पे हुई है ज़िला नीलम में। और जब हम लोग रात को सोए थे तो तकरीबन 3 इंच बर्फबारी हो चुकी थी। तो हमें ये शक था कि शायद सुबह तकरीबन 1 से 2 फुट बर्फ पड़ी होगी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि आज मौसम बिल्कुल साफ़ है। ये आप देख सकते हैं, मैं अभी आपको यहाँ के मनाज़र दिखाता हूँ कि ज़िला नीलम में इस वक्त शदीद सर्दी है। तकरीबन -10 दर्जा हरारत है यहाँ पर। जी तो ये मौसम है ज़िला नीलम का। ये आप देख सकते हैं, ये सुबह का टाइम है, अभी तकरीबन 8:30 हुए हैं और आप देख सकते हैं कि ये ज़िला नीलम में कितनी बर्फ़बारी हुई है आज रात को, कि बिल्कुल सफ़ेद हो गया है पूरा इलाका। ये देख सकते हैं दरख्तों से बर्फ़ गिर रही है, क्योंकि अभी धूप निकली है, मौसम अभी साफ़ हुआ है, तो इसलिए जितनी भी बर्फ़ दरख्तों पे है वो गिरना स्टार्ट हो गई है। ये देख सकते हैं, ये अभी गिर के मेरे ऊपर लग रही है, तो शदीद किस्म की ठंडी बर्फ़ है ये ये आप देख सकते हैं। ये मेरा घर है और मैं घर के बिल्कुल साथ खड़ा हूँ। सुबह का टाइम है। आज आ, रात से ये बर्फ़बारी का सिलसिला शुरू हुआ था और बर्फ़बारी हमें लग रहा था कि तकरीबन ये सुबह 1 से 2 फीट होगी बर्फ़, लेकिन अल्लाह का करम है कि मौसम रात को तकरीबन 1 बजे जो है वो साफ़ हो गया था। तो अभी बर्फ़ हमने देखा है सुबह उठ के, तो तकरीबन 1 से 2 इंच पड़ी है फिर भी बर्फ़ ज़िला नीलम में। तो अभी जो रोड की सूरत हाल है नीलम वैली में, वो रोड बिल्कुल खुले हैं, पब्लिक चल रही है अभी फ़िलहाल, क्योंकि ये जो बर्फ़ है अभी नीचे रोड, मेन रोड तक नहीं पहुंची, इसलिए क्योंकि अभी नीचे वाला इलाका जो रोड के इर्द गिर्द है वो इलाका खुश्क है। अलबत्ता आप यहाँ से पीछे वाले एरिया की बात करेंगे, जिसमें शारदा है, जिसमें केल है, तावबट है, ये तमाम रास्ते आज से तकरीबन बंद हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे जो है वो बर्फ़बारी ज़्यादा होती है, इसलिए वो रास्ते बंद हो जाते हैं। तो ये सुबह का टाइम है जी, आप देख सकते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें और बेल आइकन को प्रेस किया करें, ताकि आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। ये आप सुबह के मनाज़र देख सकते हैं, ये बर्फ़ पड़ी है और इस वक्त यहाँ का दर्जा हरारत जो है वो -10 डिग्री है, क्योंकि शदीद सर्दी है, सुबह का टाइम है। और ये आप नज़ारे देख सकते हैं, जो पहली बर्फ़बारी है ज़िला नीलम में। आज 9 दिसंबर है और 9 दिसंबर को पहली बर्फ़बारी यहाँ पे हुई है। हाँ, मैं आपको बताता चलूँ कि ये अभी से ये सिलसिला तकरीबन 3 महीने के लिए शुरू हो जाएगा यहाँ पे ज़िला नीलम में, क्योंकि 3 महीने यहाँ पे बर्फ़ पड़ती है सही तरह से। तो फिर जो है 3 महीने के बाद यहाँ पे मौसम जो है वो गर्मियों की तरफ चेंज होता है। फ़िलहाल यहाँ का मौसम शदीद सर्द है। ये आप देख सकते हैं, ये लोगों के घर हैं सामने और ये सब बर्फ़ की लपेट में है ये पूरा एरिया। उम्मीद है आपको मेरा मॉर्निंग व्लॉग अच्छा लगा होगा। अपने भाई वसीम पीरज़ादा को इजाज़त दें नेक्स्ट वीडियो के लिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।